गाइस वर्ल्ड की 3 ऐसी सुपर बाइक जिन्हें खरीदना हर किसी का ड्रीम है, तो चलो लेट्स गो। नंबर 3 NS 200 एंड भाई जिसका एक प्राइस पड़ता अपन को 1,50,000। नंबर 2 यामा MT50 वर्जन 2 एंड भाई जिसका एक प्राइस पड़ता अपन को 1,67,000। नंबर 1 उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट से अपनी फेवरेट बाइक का नाम स्पैम कर दो। नंबर 1 कावासाकी निंजा S2R। हाँ भाई की ये औकात से बाहर है, पर भाई इसको लेना बहुत बंदों का ड्रीम है। एंड भाई इस बाइक का एक्शन प्राइस पड़ता अपन को पूरे 50 लाख हजार।